था, जैसे रिंगटोन का जो साउंड है ना वो आ रहा था। तो अस्सलाम वालेकुम। कैसे है सब? ये जो फ़ोन है मेरे हाथ में एक सैमसंग का फ़ोन है और सैमसंग का A12 उसका मॉडल है। इसका जो दिक्कत है वो साउंड की दिक्कत है। वो जो रिंगटोन का जो साउंड है ना वो चल रहा है, लेकिन जैसे ही गान प्ले करता हूँ तो साउंड नहीं देता है। ठीक है, तो ये जो फ़ोन है दूसरा टेक्नीशियन के पास आया है मेरे पास, और वो बंदा इसमें जो साउंड आईसी है ना वो साउंड आईसी भी चेंज कर दिया, लेकिन वो बंदा अच्छे से चेक नहीं किया, क्योंकि ये जो मसला है बहुत यूनिक सा मसला है। ज़्यादातर फ़ोन के अंदर हेडफ़ोन डिटेक्ट हो जाए तो उसका एक सिंबल आ जाता है ऊपर में, लेकिन इस फ़ोन में क्या हो रहा है, जब मैंने अच्छे से चेक किया, क्योंकि वो बंदा आईसी चेंज किया था पहले। तो जैसे मैंने चेक किया तो इधर का जो मीडिया का जो वॉल्यूम है ना वो रेड नज़र आ रहा था, तो मेरा समझ में आ गया उसी टाइम इसके अंदर हेडफ़ोन की डिटेक्ट की दिक्कत हो सकती है। तो ऐसे भी हुआ है इस फ़ोन के साथ। देखिए ऊपर मैं दिखाना चाहूँगा, इधर में जो हेडफ़ोन का जो निशान है ना वो नहीं है। इस कंडीशन में क्या करता है टेक्नीशियन, जब साउंड नहीं आता है तो ऐसे ही दिखता है, लेकिन वो समझते नहीं इस चीज़ को। जैसे रेड हो गया तो क्यों हुआ, ठीक है? तो ये जो फ़ोन है इसका जो मसला है वो आईसी से नहीं है, मैंने चेक किया पहले। ये जो डिस्प्ले है ना, ये डिस्प्ले से ये मसला आ रहा है, ठीक है? डिस्प्ले तो ऐसे सही चल रहा है, पेपर चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डिस्प्ले से कुछ ट्रैक ऐसे है जो सबबूट में जा रहा था और सबबूट में अच्छे से डिटेक्ट नहीं हो रहा था, इसीलिए ऐसा दिक्कत कर रहा है। जब मैंने दूसरा डिस्प्ले से इस फ़ोन को चेक किया तब जाके मेरे को फ़ॉल्ट सामने आ गया। तो मैं अभी दिखाऊँगा एक बार दूसरा डिस्प्ले लगा के, ठीक है? ये जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है कि नहीं होता है। और सामने वाला भाई ये भी कर देखा, इसका जो सब बूट है ना वो सब बूट भी चेंज करके देखा था, ठीक है? देखिए, मीडिया का जो वॉल्यूम है ना वो अभी चलने लगा, और इसका जो निशान है ना, रेड निशान, वो भी हट गया, ठीक है? तो इसको अ, देखिए, मैं एक बार गान प्ले करके देखता हूँ। देखिए चल रहा है, गान भी चल रहा है। तो बहुत सिंपल सा प्रॉब्लम था, लेकिन वो बंदा समझा नहीं अच्छे से, इसीलिए मसला बहुत बड़ा हो गया उनके लिए। तो आप लोग जैसे काम करोगे, सबसे पहले तो सब कुछ चेक करना चाहिए, ठीक है? साउंड के रिलेटेड कोई भी मसला आ जाए तो ऐसे जाके चेक करना चाहिए, ठीक है?
ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़ और नया वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।